अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहुत शुक्रिया मेरे यूट्यूब चैनल ज़ंबील किचन को ट्यून करने के लिए। आज मैं आपके साथ एक मौसम के मुताबिक रेमेडी लाई हूँ। जी हाँ, एक लौंग, सिर्फ़ एक लौंग से हम सर्दी, गर्मी, नज़ला, ज़ुकाम को दूर भगाएँगे। घर में मौजूद गरम मसाला से एक लौंग उठाइए और उसको इस तरह से चूल्हे पे रख के उसको अच्छे से जला लीजिए। जैसे ही आप रखेंगे 1 सेकंड के अंदर अंदर ही वो लौंग जल जाएगा। उसको उठा के साइड पे करें, फिर उसको पीस के हम आपको बताते हैं कि किस तरह से आपने इस नुस्खे को फिर इस्तेमाल करना है। चम्मच की मदद से, बेलन की मदद से या किसी भी चीज़ की मदद से आप इस लौंग को पीस लेंगे, हल्का-सा इसका पाउडर सा बना लेंगे। पाउडर शेप में वैसे आ जाएगा क्योंकि ये जल चुका था। इस तरह से हम इसको पाउडर शेप में दे के फिर हम इसको अपनी नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खाँसी और जिस्म में दर्द अगर हो, सर्दियों में ये तमाम शिकायत कमोबेश हर घर में रहती हैं और जिस घर में छोटे बच्चे हों वहाँ तो माँ बहुत ज़्यादा परेशान रहती है। जिस तरह मेरे 2 बच्चे तकरीबन 2 हफ़्ते से नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और खांसी का शिकार थे। बुखार किसी तरीके से उतरने का नाम नहीं ले रहा था। तो मैंने नेट पे ये नुस्ख़ा देखा और मैंने इसको यूज़ किया। रियली ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल था। बच्चे माशाल्लाह से काफ़ी बेहतर हो चुके हैं। अब दोबारा मैंने आज उनके लिए जब बनाना था तो मैंने कहा मैं आपके लिए ये इस रेमेडी को यूट्यूब पे भी शेयर कर दूँ और बना के दिखा दूँ कि किस तरह से 1 चम्मच शहद में शहद नीम गर्म हम लेंगे। ये रूम टेम्परेचर पे रखा था मेरे पास, मैं इसको यूज़ कर रही हूँ अभी और इसमें 1 लौंग हम एक छोटे बच्चे के लिए यूज़ करेंगे। हाफ़-हाफ़ करके मैंने दोनों को दिए हैं, बड़े बच्चों के लिए या बड़े लोगों के लिए आप एक मुकम्मल लौंग 1 चम्मच शहद में मिला के यूज़ करेंगे और इंशाल्लाह आपको इन तमाम शिकायत से छुटकारा मिलेगा और तबीयत बिल्कुल ठीक-ठाक और हशाश-बशाश हो जाएगी। ये ले जी मैंने भी ये रेडी कर लिया। अब मैं अपने बच्चों को बुलाने लगी हूँ, उनको बुला के ये मैं दे रही हूँ। बड़ी मुश्किल से पीते हैं, पहले वो समझते शायद ये दवाई है, लेकिन फिर बाद में उनको जब ये मीठा लगता है शहद, तो चुप करके पी जाते हैं। चलिए जी, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये रेमेडी पसंद आएगी और अगर अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और एक मर्तबा ज़रूर इसको इस्तेमाल करके देखिए। आप लोग बहुत बेहतर महसूस करेंगे। ये लीजिए, अबान सामने, अबान को पिला दिया। बड़े नखरे हैं जी, बड़े नखरे हैं, इसके दवाई पीने में बहुत नखरे करता है सच में। और बिल्कुल ऐसे शो करता है जैसे इसको उल्टी आने वाली और निकालता है सब कुछ, लेकिन शुक्र है ये शहद था, मीठा था तो ये चुप करके पी गए हैं। अब मैं फ़िज़ा को पिलाती हूँ, उनको भी पिलाती हूँ। फ़िज़ा, अबान दोनों की ही तकरीबन 2 हफ़्ते हो गए हैं, तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी, मौसमी असरात थे। चलें जी, ये फ़िज़ा ने भी दवाई फ़िनिश कर ली। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये रेमेडी पसंद आएगी। चैनल को देखते रहिए और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।